हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज का हम बात करेंगे वन प्लस नॉट 2 5G के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट फिंगरप्रिंट लॉक। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक को सेट करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना निमस कर यह वीडियो स्टार्ट करते तो आप अपने फ़ोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए फिंगरप्रिंट लॉक पे क्लिक कीजिएगा। तो आप जैसे अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक पे क्लिक करेंगे तो आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। तो आप पासवर्ड एंटर कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी एक वन फिंगरप्रिंट को पहले से ऐड करके रखा है। आप जैसे अपने फ़ोन में देखिए ऐड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक सेट हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।